दोस्तों, राफेल फाइटर जेट एयरक्राफ्ट यह अब इंडियन एयरफोर्स का सुपर पावर बन चुका है। इसको फ्रांस से खरीदा गया है। फ्रांस की डासन कंपनी इसको बनाती है। यह एक मल्टी रोल एयरक्राफ्ट होता है। ये एक साथ एयर टू एयर, एयर टू जमीन और एयर टू वाटर वार कर सकता है। इसके अंदर लगा हुआ स्क्रैप मिसाइल सबसे घातक होता है। ये एक मल्टी रोल एयरक्राफ्ट होता है। ये एक स्थान पर हवा में कई मिनट तक रह सकता है और शत्रु को मार के एक बार कहीं गुम हो जाता है। ये इतना जल्दी किसी के रडार में नहीं आता है। ये हमारा शत्रु के लिए एक मौत का घंटी है। इसके अंदर नाइट विजन कैमरा लगा रहता है, इसलिए ये रात में बहुत अच्छे से युद्ध कर सकता है और शत्रु को मार के ध्वस्त कर सकता है। ये जहाज़ के लिए तो एक लायक तो बनता है। ऐसे वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जय जगन्नाथ।